दोस्तों अब आपको भी फ्री में ऑस्ट्रेलिया जाने का मौका मिल सकता है। बस आपको जो है अलग अलग जॉब पोर्टल्स पे जाकर के सही तरीके से वीजा स्पॉन्सरशिप जॉब सर्च करनी है दोस्तों। जी हाँ, अगर आपको आपके लिए एक वीजा स्पॉन्सरशिप जॉब मिल जाती है तो आपका फूड, फ्लाइट, वीजा, टिकट सब कुछ जो है आपका एम्प्लॉयर देगा दोस्तों। तो लेकिन उसके लिए आपको जो है वीजा स्पॉन्सरशिप जॉब्स के लिए सुटेबल होना पड़ेगा और आपको जो है रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करना पड़ेगा। आप अलग अलग जॉब पोर्टल्स पे जा सकते हैं, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये कुछ टॉप जॉब पोर्टल्स हैं ऑस्ट्रेलिया के लिए। इन जॉब पोर्टल्स पे जाइए और अपने लिए वीजा स्पॉन्सरशिप जॉब्स ढूंढना आज ही चालू कीजिए दोस्तों।